उस्ताद लोमड़ी और चालाक सारस। एक जंगल में उस्ताद लोमड़ी रहता था। लोमड़ी सबके साथ पहले दोस्ती करता था। पहले सबके साथ दोस्ती करके बाद में उनसे उस्तादी करता था। एक दिन लोमड़ी को एक सारस मिला। लोमड़ी ने सारस के साथ दोस्ती की। लोमड़ी ने सारस को कहा। कल तुम मेरे घर खाना खाने आना। सारस ने कहा, मैं खुशी से आऊंगा। लोमड़ी ने कहा, मैंने चपटी थाली में से सब खाना खा लिया। बेचारा सारस अपनी लंबी चोंच से चपटी थाली में परोसा हुआ खाना खा नहीं पाया। सारस भूखा रह गया। लोमड़ी ने सारस को पूछा। तुम्हें खाना पसंद आया? सारस ने कहा, हाँ, लेकिन मेरा पेट ठीक नहीं है, इसलिए मैं खाना खा नहीं सकती। लोमड़ी ने कहा, अरे ये बहुत बुरा हुआ। सारस ने लोमड़ी को कहा, कल तुम मेरे घर खाना खाने आना। जरूर, खुशी से आऊंगा। लोमड़ी सारस के घर खाना खाने आया। सारस ने अरुंध जग में दोनों को खाना परोसा। सारस उसकी लंबी चोंच से अरुंध जग में से खाना खा सका, लेकिन लोमड़ी अरुंध जग में से खाना नहीं खा सका। लोमड़ी का मुंह जग में फंसने लगा। सारस ने लोमड़ी को पूछा, तुमको खाना अच्छा लगा क्या? लोमड़ी को याद आया उसने सारस को कैसे चपटे थाली में खाना परोसा था। लोमड़ी शर्मिंदा होके बोला, मैं अब घर जाता हूँ। मेरे पेट में दर्द हो रहा है। पछताया और भूखा लोमड़ी घर की ओर दौड़ता चला गया। कथे का बोध, जैसे को तैसा।